हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल एग्जाम की बात में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं 2021 का जो एग्जाम लगा था CHSL का 10+2। तो उसका रिजल्ट टायर 2 का रिजल्ट आ चुका है। अपन बात कर लेते हैं इसमें टायर 2 के रिजल्ट के बारे में। जो टाइपिंग टेस्ट लगा था DST और टाइपिंग टेस्ट का जो उसकी कट ऑफ और ये इसके बारे में बात कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, अब देखिए अपन यहाँ पे देखते हैं, यहाँ बात कर लेते हैं कैंडिडेट क्वालिफाई फॉर टाइपिंग टेस्ट फॉर पोस्ट लोअर डिवीजन कलर के लिए इसमें यहाँ पे कितनी कट ऑफ गई है इसके बारे में बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं टायर फर्स्ट और टायर 2 दोनों को मिल गई। यहाँ पे कैंडिडेट 6,632 कैंडिडेट इसमें सिलेक्ट हुए हैं EWS के। तो 182 इसकी कट ऑफ गई है। SC की गई है 169 और ST की गई है 161। ESM की जो गई है वो 118। OH की गई है 165। HH की गई है 125। OBC गई है 194। VH की गई है 156 यहाँ पे। और अदर PWD जो गई है उनकी 109। ठीक है, और जनरल की गई है 199 यहाँ पे पोस्ट ये यहाँ पे गई है कट ऑफ। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं अपन दूसरी उसकी कैंडिडेट क्वालिफाई फॉर डेस्ट फॉर पोस्ट फॉर डाटा एंट्री ऑपरेटर DEO की जो कट ऑफ है उसके बारे में बात कर लेते हैं अपन। तो इसमें गई है यहाँ पे 221 EWS की गई है। SC की 203 गई है यहाँ पे दोस्तों। और ST की गई है 198। ASM की 157 गई है। OH की यहाँ पे 195। HH की गई है यहाँ पे 163। OBC की गई है 219 और VH की 188। अदर PWD इनकी 132 और जनरल की गई है 222 यहाँ पे। ठीक है, और टोटल कैंडिडेट इसके अंदर 4,374 के आसपास सेलेक्ट हुए हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कैंडिडेट क्वालिफाइड फॉर डेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ DO अदर देन CAG इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें कट ऑफ कितनी गई? EWS की 230, SC की 213, ST की 209 और ASM के जो इनका दिया नहीं OBC की 226 और यहाँ पे जनरल की 230 गई है। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं अपन जो कैंडिडेट यहाँ पे दे रखा है टायर 2 का रिजल्ट 10 कैंडिडेट ये जो है इनका दे रखा है। जो ये कैंडिडेट सारे पास हुए हैं और जो कैंडिडेट क्वालिफाई हुए हैं उनका आगे वेरिफिकेशन वगैरह हो जाएगा। तो ये सारे उनको आगे डेट बता दी जाएगी। वेबसाइट कमीशन 23/12/2000 इसको अपने डॉक्यूमेंट वगैरह ये होने के लिए। और इसी तरह और इन्फॉर्मेशन जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली इन्फॉर्मेशन, तब तक के लिए जय हिंद।